Vindamo Dharma Dadeti Govindamo Dharma Dadeti Govindamo Dharma Dadeti Govindamo Dharma Dadeti. And she's calling the sweet names of her Gopal. Okay. Then Gopal, he's sleeping, but hearing the Vatsalya Prem of his mother. Then he shimmies himself down from his cot, his bed, and then he's calling, Oh Maya, Oh Maya, Oh Maya. As he's calling for his mother, but his mother's eyes are closed. Tears are flowing from her eyes. She has a very beautiful smile on her face, remembering these sweet pastimes of her Gopal. Finally, Gopal gets to Mother Yashoda. With one hand, he takes the cloth on her head, and with the other hand, the churning rod, and he's pulling, Oh Mother, Oh Mother, Oh Mother. And then she opens her eyes, and she sees her Gopal, and then she puts Gopal on her lap and feeds her breast milk. In this way, Yogamaya, she is one of Parashakti, the superior energies of the Lord, and she's allowing Krishna and his devotees to absorb themselves in these pastimes, where they're not thinking that Krishna is the Supreme Personality of Godhead. But Mother Yashoda, she's just absorbed in the mood that, oh, my Gopal, that I have to nourish and protect him. When Krishna gets older, he's playing with his cowherd friends. Sridham, Saint Krishna, you think that you're so mighty, but actually, my father, he has more cows than your father. And also, I am stronger than you. I can beat you. He's not thinking that Krishna is Supreme Personality of Godhead. And then they get into a wrestling match. And he pins Krishna to the ground. And he says, you see, I'm stronger than you. And then Krishna says, no, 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 I won. How do you mean you won? Krishna said, because my nose is facing up and your nose is facing down. So your nose is facing down, you lose. My nose is facing up, I'm the winner. Sridham says, nonsense. You lose. Now you have to go down and I get on your back and you give me a ride. Krishna said, oh, my back is paining. Oh, I cannot do. Then Sridham says, oh, if you don't get down, then you get up. You cannot play with us anymore. And then Gopal is crying. So many sweet pastimes Yogamaya is arranging. That Krishna, in the dead of night, he's playing his flute and is going into the ears of the gopis. Some, they're feeding the babies. Immediately they drop the babies and then they run to the forest. Some, they're feeding food to the family. They leave that, they drop it. Some are putting on their clothes. They put the top part on the bottom on the top, and they're running. Some, they're putting on makeup, and when this flute sound enters into their ears and it goes into their hearts are shaking, and then their hands start to shake and the makeup goes all over their face. Yogamaya, she's arranging all this. And also said that when we come to the Holy Dham, that for those who want to get out of this material existence, then Podamaya, she's making arrangements that we can very easily take shelter of the Lord's internal energy, especially the Lord's devotees, and also get out of this material world. But when we talk about Podamaya, then also there's Lord Shiva. It's explained in creation that Mahavishnu is laying in the causal ocean and he is wanting to meet with the maidservant of his Shakti, Rama Devi. So, because Maya Devi, she's shy, so then Rama Devi, she helps to carry the glands of Mahavishnu. But also helping to carry that glands is, helping him, Mahavishnu, is Sadashiv. But Sadashiv is Vishnu Tattva. He will not come in contact with Maya Devi. So then his expansion, Shambhu, then he manifests as the halo of that glands, and he impregnates Maya Devi with this glands, which includes the living entities, it includes time, and now the living entities are in this material world, and Maya Devi, she starts to act. She's bewildering the living entities. It's explained, Krishna Bhuli Seji Vanadi Bahyamuk Ataiva Maya Tardehas Samsaraduk, that since time immemorial,
we have forgotten Krishna. We've turned away from Krishna, and instead, we're turning towards the three modes of material nature, which is a manifestation of Maya. Turning towards these three modes of material nature, looking to enjoy. Then, Krishna Bulli Seji Vanati Bahimuk Ataiva Maita Samsaraduk then gives us so much suffering. She starts to cover us. It says that Maya Devi, she has two potencies, Arunatmika and Prashapatmika. With Arunatmika, she's covering the living entity. Srila Vishnu Chakravarti Thakur, he's explained in Madhura Kandambini how these coverings, they take place. First, the most subtle covering, the klesh, the cause of our suffering within this material world, is avidya, ignorance. We take that which is impermanent to be permanent. We take that which is bringing suffering to be happiness, and that which brings happiness we take to be suffering. Then asmita, where we identify with this body, we identify with the mind, that when the mind is affected in a way which is pleasurable, we say, oh, I am so happy. When the mind is disturbed, I am so sad. We identify with our place of birth. I am black, I am white, I am Indian, I am from South Africa, I am from America. And we identify with those different cultures. All this is asmita. And then rag, attachment to the sense objects of this world. This rag is so deep that because of this rag, the living entity is going birth after birth after birth after birth in this material world. And dvesh, when our attachment is not satisfied, we become angry. And then abhinivesh, floating in this ocean of material existence, absorbed in material life. So this is just like a paste, some ointment that Maya is putting on. And then she puts on the underclothes, mind, intelligence, and false ego. And now the living entity is covered. They were singing a very nice bhajan, first bhajan. Bhavanave parimo akula paran kishe kule pabota napabi sandan. Here is stated, having fallen into this vast ocean of material existence, my heart, it became completely worried. I'm searching for the shore. I'm looking how to get out of this material existence. But I have no idea how I can get out. That if I try by the strength of my fruits of activities, my karma, I cannot reach the shore. If I try by gyan, by knowledge, I will not be able to reach. If I try by different sacrifices I perform, there's no way I can reach. And I'm just floundering, suffering in this ocean of material existence. So how the living entity is first covered and then thrown, we explain that Mahavishnu, his glance towards Maya Devi, and material creation is coming. You have the elements, earth, water, fire, air, mind, intelligence, false ego. So this universe has these coverings, earth, and then water is 10 times more, fire 10 times more, etc., until false ego. And then the last covering is called Mahatattva. This Mahatattva is very, very subtle, the most subtle covering, and is also known as the Chitta. This body is also a universe. And in this body, the living entity is covered and bewildered. Bhumi apo nalo vayu kam mano buddhi evacha ahankara iti ame bina prakriti asada. We have the coverings of earth, water, fire, air, intelligence, mind, and false ego. But there's a last covering. It's called the chitta. The chitta is the last covering between the material energy and the living entity. And the chitta has a very, very, is so empowered by Maya. The chitta is like a mirror. But it's a mirror that it reflects exactly whatever we see, whatever we hear, whatever we touch. So for instance, we look at this cart. So the eye, the lens, is taking in this cart. It's taking that to the mind. The chitta is reflecting this cart. And the living entity is within and just looking at what the chitta is seeing. And the living entity is thinking that I am seeing this, but we're not seeing. That actually this is all going on by Maya. And according to how the chitta is covered by ignorance, passion, goodness, then the chitta is manifesting in that way. And the living entity is identifying with that chitta and thinking that, yes, I am in the mode of ignorance, I am in the mode of passion, I am in the mode of goodness. But the living entity is distinct from that. It is the chitta that's manifesting all this. And Maya Devi is covering completely. An example can be given that if you're in your house,
and then you have a CCTV. Then you are looking at your screen from inside your house, and then you can see what is going on in the drive. You're not there in the drive, you're just looking at your screen. In the same way, the material world, the sense objects of this world, they're reflected into the chitta, which is like the screen, and the living entity is looking, and the living entity is thinking that I am seeing this. The living entity is thinking, I am doing this. Prakriti kriyamanani gunai kamani sahavasaha ahankara vimudatma katahamiti manyate. Bewildered by the three modes of material nature, bewildered by maya, bewildered by the chitta, we're thinking that we're the doer, but all this is going on by the material energy. So, how to get out of this? Krishna, he says, Daivi hesha guna mayin, mama maya durateya, ma meva ye papadyante mayam etam tarantite. That my material energy is durateya. In the 7th chapter of Bhagavad Gita, he's explained that I have my material elements, bhumi, apana, lo, vayu. He says, I am the essence of all of this, and that it is empowered by me. It is daivi. It is my divine energy, and it is impossible to come across. So how? How tarantite? How can we cross over? There's only one way, and that is to take shelter of sadhu sangha, to surrender to the Lord, he says. But we cannot surrender directly. We must surrender by going through his devotee, by going through his representative, and following the process. So, Sri Chaitanya Mahaprabhu, he's so merciful to the living entities that he has appeared in this world with his holy dham, Navadvip, and he's brought his associates, his Gaurapriya Janas. So they're preaching the glories of Sri Chaitanya Mahaprabhu, preaching the glories of Sri Navadvip Dham, preaching the glories of Sri Sri Radha and Krishna. So by hearing from them, then the chitta, it becomes cleansed. Cheto dapana marjanam bhava mahadavagni nivapanam. Then this fire of material existence, it is extinguished. So we're very, very fortunate that to come here in Navadvip Dham, it's stated that the living entity cannot reach the shore of this material existence. But one, by mercy of Guru and Garanga, who comes to Sri Navadvip Dham, and especially takes shelter of the names of Gaur and Nitai, then this material existence, which is very, very vast, impossible to cross over, then it becomes very, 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 very small by the mercy of Sadhu Guru and by the mercy of the holy names. Satchinandan Gaura Hari Ki, Sri Nityananda Prabhu Ki. Sri Nityananda Prabhu, he has manifested these holy dhams. And also, he's come and he's bringing the holy names. Just across here is also the place of Srila Jagannath Das Babaji Maharaj. Srila Jagannath Das Babaji Maharaj, he spent many years in Vrindavan, especially in Suryakund. But then he came here to Navadvip. Srila Jagannath Das Babaji Maharaj, he said that it is our duty that we must pay respects and worship and place prominence on the avatar of the age. He said that Satchinandan Gaura Hari, that he has come in Kali Yuga, so we must worship him profusely. So in this holy dham he came and he showed how to worship Satchinandan Gaura Hari with very, very intense attachment. And from that attachment, from his very special attachment, automatically came renunciation. He did not like people who were cheating in the name of renunciance. He said that it is better that I feed the dogs, the cows in the holy dham, than to go and associate with those. One time, he got a donation, and then the foodstuffs that he received, he went and he started to feed the animals. He was saying, why are you not having some festival and you bring the Babaji's, the renunciants? He said, no. He said, because in this Kali Yuga, so many renunciants, they're cheating. They're wearing white cloth, wearing red cloth, and also cheating. I'm also speaking for myself. I'm pointing the finger at myself. They're cheating. So why should I go and feed cheaters? Better I go and feed the dogs, the animals. They're not making any offense. So he was very, very strong. Very, very strong on this point. That once you come to the path of bhakti, then it is better. If one cheats, it's better to take birth as a bird, an animal, a worm in the stool,
than to come to bhakti and practice duplicity. That he said, that Sri Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakur, he said, Vaishnavata, Sarlata e Vaishnavata. Simplicity is Vaishnavism. So, Srila Jagannath Das Babaji Maharaj, also he's known as Sarvabhauma, Vaishnav Sarvabhauma. Then amongst the Vaishnavas of Navadvip, Srila Jagannath Puri and Vrindavan, he was known as the commander-in-chief of all the Vaishnavas. All respected him. And Srila Bhaktivinoda Thakur himself, he accepted him as his Shiksha Guru and his main inspiration. One time, Srila Bhaktivinoda Thakur, having some inspiration, he took Srila Jagannath Das Babaji Maharaj to the birthplace of Nimai. He was carried in a basket, one of these baskets where you have a rod on either side, and he was there. He was 116 years old, I believe. His eyes were drooping, that they had to lift his eyelids. But as soon as he got to that place, and the vibration, and such a personality, pastimes must have been coming in his heart. He jumped out of his car, and he jumped 6 foot in the air, said, Haribol, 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 Haribol. Said, this is the birthplace of my Prabhu. This is the birthplace of my Prabhu. This is the birthplace of my Prabhu. So Srila Jagannath Das Babaji Maharaj, he is one of those Vaishnavas, Gaurapriya Janas, very, very intimate associates of the Lord, who by their mercy, we can get out of this entanglement of Maya, which is very, very difficult. But at the same time, by taking shelter of these sadhus, these commander-in-chiefs in Chaitanya Mahaprabhu's army, then it can very easily be crossed. But to do this, then we have to take to very serious bhajan. We have to take shelter of chanting the holy names of the Lord very, very seriously, without duplicity. And in this way, then we can cross over. Vanchakalpa Turubhyascha Kripasundevacha Patitanam. Hare Hare! Hum log Srila Guruji ki anugatya mein Sri Dham Navadvip parikrama karte karte abhi hum jahan par pahunche hain. Yeh sthan Kol Deep ka antargat hai. Yeh sthan Gupta Vrindavan isko bataya gaya. इसलिए गुप्त वृंदावन होने का नाते यहां पर कोल मतलब श्री बरहा देव को कोल देव बताया गया. कहते बरहा देव ने यहीं पर उन्होंने हिरण्याक्ष को उन्होंने यहीं पर उन्होंने वध किया था. और यह जो स्थान यहीं पर सत्ययुग में एक वासुदेव विप्र हुए, जो सत्ययुग में भगवान बरहा देव को उन्होंने उपासना किया था, तब बरहा देव ने इनको बताया कलियुग में मैं यहीं पर सचिनंदन गौर हरि बन करके राधा कृष्ण प्रणय विकृति शक्ति रस्मात देकात्मना भूविपुरा देह भेदौ गतौ तौ चैतन्याख प्रकट मधुना तद्वयम चैकमाप्तम राधा भाव दुति सुबलितम नौमी कृष्ण स्वरूपम. मैं यहीं पर हम एक ही होने पर भी राधा ही कृष्ण कृष्ण ही राधा होने पर भी मैं कलयुग में राधा रानी की अंगकांति और भाव को लेकर के मैं इसी नवद्वीप धाम में मैं प्रकट ग्रहण करूंगा और उसी समय में भी तुम मेरे भक्त बन करके आओगे. ये मैं तुमको अत्यंत अत्यंत रहस्य की बात बता रहा हूँ. ये बात किसको बताना नहीं तुम. और ये जो स्थान ये गुप्त वृंदावन होने का नाते ये गिरिराज गोवर्धन है जहाँ पर बैठे हम लोग. और उस तरफ में राधा कुंड श्याम कुंड यही है, यही पर चंद्र सरोवर यही पर है, यही पर भगवान ने अपना बासंती रास को भगवान यही पर उन्होंने बासंती रास को भगवान यही पर किया. जैसे ब्रज मंडल में जितने सारे तीर्थ है, ब्रज मंडल में जैसे कृष्ण की कृपा प्राप्त करने के लिए सब के सब विद्यमान, उसी तरह श्री गौर हरि राधा कृष्ण कृष्ण स्वयं राधा रानी का अंगकांति भाव लेकर के आए कृष्ण अभिन्न स्वरूप श्री चैतन्य महाप्रभु. इसलिए
ये गौरव धाम में भी विश्व ब्रह्मांड में जितने सारे तीर्थ है वो सब के सब यही पर उनको उपासना कर रहे हैं। यहाँ पंचवेणी है, पंचवेणी श्री व्यास देव कहते हैं। हम लोग ने सुना जो तीर्थराज प्रयाग, तीर्थराज क्यों बोले, जहाँ पर गंगा यमुना और सरस्वती जहाँ पर एकत्रित हुए हैं उनको प्रयाग, तीर्थराज प्रयाग बताया। कहते तीर्थराज प्रयाग में भी श्रेष्ठ स्थान यहाँ पर, बोले क्यों बोले यहाँ पर पंचवेणी, बोले पंचवेणी कौन कौन है, बोले एक है गंगा यमुना सरस्वती तो है ही है, यहाँ पर अलकानंदा और मंदाकिनी यहाँ पर है। इसलिए यहाँ पर आने पर विश्व ब्रह्मांड में जितने सारे तीर्थ है अगर यहाँ पर कोई आए तो उसको सारे तीर्थ में जाना हो जाता है। इसलिए सारे तीर्थ यहाँ पर महाप्रभु को कृपा प्राप्त करने के लिए सब के सब यहाँ पर आकर के सचिनंदन गौर हरि की सब के सब यहाँ पर उपासना कर रहे हैं। बोल श्री सचिनंदन गौर हरि की। इसलिए यहाँ पर अब लोग हम लोग आते समय यहाँ पर जोग माया होते हुए हम लोग ने आए, हम लोग वैष्णव को मुखार बिंद से इनकी महिमा को श्रवण कर रहे थे। तत्वतः जो जोग माया ये राधा रानी की एक प्रकाश ही है जोग माया। कहते यही जोग माया, माया एक है लेकिन उसका दो काम है। कहते क्या है, कहते जब कृष्णात अपेत विपर्जय स्मृति, जब जीव भगवान से भगवान को भूल जाता है, जीव भगवान को भूलने पर यही माया दुर्गा ने ये दुर्ग बनाया है। दुर्ग मतलब होता है जेल खाना। इसलिए जैसे कोई चोरी करे, चोरी करने पर क्या करते, उसको जेल देते हैं। बोले जेल क्यों देते हैं, बोले दंड पा करके जब वहाँ पिटाई हो और दंड दिया जाता है, देखता है भैया चोरी करने पर बड़ा कष्ट भोगना पड़ता है और चोरी नहीं करेंगे। इसलिए कहते माया एक ही है, जब कोई जीव भगवान को भूल जाता है उसी समय दुर्गा ने ये दुर्ग बनाया। और ये दुर्ग में 14 ब्रह्मांड और 84 लाख योनि और आध्यात्मिक आदि दैवी और आदि भौतिक ये तीन तरह का दुख कष्ट को जीव को दे करके ये संसार में जीव को यहाँ पर पीस रहे हैं, संसार में दुख कष्ट दे रहे हैं। संसार में दुख कष्ट नहीं हो तो भाई सुख के लिए कोशिश नहीं करेगा। जब माया खूब उसको पिटाई करता है, संसार में दुख कष्ट को देता है, फिर जीव क्या करता है, बोले अथा तो ब्रह्म जिज्ञासा। फिर जीव बोले अथह अनंतर ब्रह्म जिज्ञासा, इसका मतलब है अथ मतलब जीव हर समय आनंद प्राप्त करने के लिए चाहता है, क्योंकि जो जीव है अमृतस्य पुत्र, जीव अमृत का पुत्र है, भगवान का संतान। इसलिए वो जीव के अंदर में वो जितने सारे भगवान के सारे गुण थोड़ी थोड़ी रूप में विद्यमान है। इसलिए भगवान आनंद स्वरूप, भगवान रस स्वरूप होने का नाते जीव भी वो आनंद और रस को पाने के लिए जीव भी प्रचेष्टा करता है। लेकिन जीव जो आनंद पाना चाहता है वो इसी जड़ जगत में प्रेम करके, इसी जड़ जगत का वस्तु को द्वारा प्रेम करके, प्यार करके, ये संसार की वस्तु को प्रेम करके सुख बना चाहते हैं। जगत में स्वयं जो दुखी है, जगत में स्वयं जो बिलबिला रहे हैं, जगत में सब जब अनित्य है, पर ये अनित्य वस्तु तो जीव कैसे, नित्य वस्तु को जीव कैसे प्राप्त कर सकता है। इसलिए अल्प में सुख नहीं है, सुख ब्रह्म में है। इसलिए बताया अथा तो ब्रह्म जिज्ञासा, जीव जब सुख ढूंढते ढूंढते जीव जब भगवान को पास में पहुंचता है, ब्रह्म मतलब जो स्वयं बड़ा है, दूसरों को बड़ा बना सकता है, जो आनंद स्वरूप जीव को आनंद दे सकता है, जो रस स्वरूप जो जीव को वह रस दे सकता है, वो कौन है, कहते वो ब्रह्म है। इसलिए जब जीव भगवान को पाने के लिए जीव जब चाहता है उसी समय यही महामाया ही जोग माया रूप में फिर जीव को साथ में भगवान को जोग मतलब जोड़ देना, जीव को भगवान को साथ में यही जीव जोड़ देती है। जोड़ देने पर बोले तुम्ही नित्यानंद शक्ति कृष्ण भक्ति गुरु एदा से करु दान पद कल्पतरु। फिर यही जोग माया जीव को भगवत चरण में उन्मुख करके ये जड़ बंधन को खत्म करके फिर जीव भगवान को पास में यही जोग माया, भगवान को पास में यही जोग माया पहुंचा देती है। इसलिए जोग माया के बगैर
कहते भगवान की ये योग माया कहते ये समस्त लीला की ये अधिकारी, मतलब भगवान का जितने सारे लीलाएं हैं ये योग माया करवाती है। इसलिए ब्रज में ये भगवान का कोई अस्तित्व नहीं, कहते ब्रज में जो सब कुछ ये योग माया है। अगर ये योग माया नहीं होगा कहते लीला वैसे प्रभुरो नाही देहानुसंधान इच्छा जानी योग माया कर समाधान। इसका मतलब है कृष्ण अपना लीला रस में मस्त है, महाप्रभु अपना लीला रस में मस्त है, लेकिन भगवान की अपना शरीर का अनुसंधान नहीं, लेकिन इनको इच्छा जान करके ये योग माया सारे लीला को काम कराती है। जैसे उदाहरण स्वरूप में जैसे कृष्ण ने मिट्टी खाई, मैया ने पूछा लाला तेने मिट्टी खाई, बोले नहीं मैया मैंने मिट्टी नहीं खाई, बोले ये सारे सखा कहते हैं, बोले मैया ये सबके सब सखा झूठ बोलते हैं, इसलिए ना आम भक्षित बानंभो सर्व मिथ्या भी संसिनम, कहते सबके सब झूठ बोलते हैं मैया, तू बड़ी सीधी साधी हो और इनको बात में तुम आ गई, बोले जानते हो मैया आज कहां भयो है, बोले कहां भयो, बोले सखाओं को साथ में मैं खेल रहा था, सुरदास जी कहते हैं सखाओं को साथ में मैं खेल रहा था और आज मैं खेलते खेलते सारे सखाओं को परास्त कर दिया, कोई मेरे साथ में टीक नहीं सके, जब टीक नहीं सके उन लोग ने सोचा आज तेरे को बोल करके मेरे को तो मार खिलवाएंगे, तू भी सीधी साधी तेरे पास जाकर झूठ झाठ बोल दिया है, मैया अगर बोलोगे ना मैं सूर्य का हाथ उठा करके बोल सकता हूँ, ताऊ भैया का कसम खा करके बोल सकता हूँ, जमुना में खड़े होकर के बोल सकता हूँ मैया मैंने मिट्टी नहीं खाई, बोले सखा लोग क्या झूठ बोलते, बोले झूठ बोलते हैं, कृष्ण यहाँ तक भी बोलते मैया अगर मिट्टी खाई तो मुंह को द्वारा खाई है ना, बोले हाँ कृष्ण सोच रहे थे शायद मैया अगर बोल दू मुंह देख ले शायद छोड़ देगी, मैया छोड़ने वाली कहाँ थी, इतने में कृष्ण ने कहा मैया मिट्टी खाई तो मुंह में खाया, बोले हाँ, बोले मुंह खोल कर दिखाओ, मैया एक धमकी दिखाई तो इतने में कन्हैया की झट मुंह खोल गया, जब खोल गया इतने में देखो इच्छा शक्ति का क्या काम, योग माया क्या करती है, योग माया सारे लीला को कैसे कृष्ण की इच्छा जानकर कैसे पूरी करती है। कृष्ण की क्या इच्छा है, कृष्ण की इच्छा है मैया मुझे मारे नहीं, कृष्ण की यही इच्छा है, छठ योग माया वहां प्रकट होकर के योग माया ने देखा प्रभु ने तो मिट्टी खाए अभी मुंह में मिट्टी है, अगर मैया ने मिट्टी देख लिया तो एक डंडा नीचे नहीं सब पीठ के ऊपर में पड़ेगा, अगर मैं स्वयं इच्छा शक्ति योग माया रह करके अगर प्रभु मेरे सामने पीट गए मार खा गए फिर मेरा क्या महत्व रहा, इसलिए कृष्ण की इच्छा जान करके योग माया छठ वहां पर कृष्ण के मुंह में अनंत कोटि विश्व ब्रह्मांड को प्रकट कर देती है, कितने ब्रह्मा कितने नदी कितने शंकर सबके सब प्रकट कर दिया। मैया ने देखा ये क्या मैं देख रही हूँ, खुद को खुद देख रही थी, मैया ने सोचने लग गया हो ना ये तो भगवान नहीं है, ये तो भगवान नहीं, कृष्ण ने देखा और एक गड़बड़ी हो गया, बोले क्या गड़बड़ी, अगर मैया को पता चले मैं भगवान हूँ फिर क्या गड़बड़ी होगा, कहते घर में जैसे सालग्राम के लिए एक छोटी सी कुटिया बनाए और उसमें बतासा भोग लगा करके घंटी हिला करके तुमेव माता जो पिता तुमेव तुमेव बंधु सखा तुमेव बोल कर जैसे भोग लगा करके बंद कर देती है, मैया को अगर पता चले मैं भगवान हूँ मैया भी मेरे लिए एक छोटा घर बना करके मेरे को भी थोड़ा भोग लगा कर दर्जा बंद कर दे, कभी ये एक आफत आ गई। इतने में योग माया इच्छा शक्ति का काम देखो, इच्छा शक्ति ने देखा प्रभु सोच रही है हो ना हो मैया को घर में बंद नहीं कर दे, इसलिए इच्छा शक्ति छठ वहां प्रकट होकर क्या करती है, उनको मुंह में जो अनंत कोटि विश्व ब्रह्मांड को दर्शन कर रही थी इच्छा शक्ति योग माया सारे इसको समाप्त कर दिया, देखा वहां कुछ भी नहीं वो छोटा सा लाला और छोटा सा गोपाल है, इसलिए ये योग माया सारे इच्छा पूरी करती है। कृष्ण का जितने सारे मधुर लीला है कभी ये सारे इच्छा शक्ति योग माया काम करती, जैसे अगर कृष्ण को अगर पता रहे मैं भगवान हूँ मैं अनंत कोटि विश्व ब्रह्मांड का मालिक हूँ ईश्वर परम कृष्ण सचिदानंद विग्रह अनादिरादि गोविंद सर्व कारण कारणम, अगर ये इच्छा हो तो जगत में कृष्ण को ही परास्त कर सकते हैं, कृष्ण का कभी किसका झूठन खा सकते हैं, भगवान को ही बांध
सकते हैं, भगवान का कान पकड़ के भी उठा सकते हैं, बैठा सकते हैं। कृष्ण जब ब्रज गोपियों के चरण में, वहां पर जब प्रेम की जो रीणी, जहां पर मंजरियों के चरण में, कद जत किंग करिस बहुस खलुका गुबाणी नित्यम परस पुरुष शिखंड मौले, जहां पर श्याम सुंदर राधा रानी की बात छोड़ दो, उनको दासियों के चरण में प्रेम की झोली में फैला करके उनको पास में जो काकुत विनती करते हैं, अगर उनको याद रहे अनंत कोटि विश्व ब्रह्मांड का मैं मालिक हूँ, कभी कृष्ण कर सकते ये काम को? नहीं कर सकते। इसलिए सारे काम को कौन कर रहे हैं? ये जोग माया, ये सब के सब भगवान की आमियो नाजानी, नाजाने गोपीगण, कृष्ण स्वयं, कृष्ण का जो ये परक या जो उन्नत उज्जवल जो रस है, कभी ये जोग माया सब कुछ कराती है। वो जोग माया आ करके गोपियों को भी भुला देती है, कृष्ण हमारा प्रियतम, कृष्ण को भी भुला देते हैं, गोपियां मेरी शक्ति है, भुला करके ये उन्नत उज्जवल पर क्या रस को ये सब के सब ये जोग माया करवाती है। इसलिए इनकी कृपा के बगैर जीव कभी भी ये संसार से पार नहीं हो सकता है। इनकी कृपा से ही जीव भगवत भक्ति रस में, भगवत भजन में यही जीव प्रवेश कर सकता है। इसलिए इनकी कृपा हो तब संसार से पार हो सकते। आप लोगों ने श्रवण किया, ये भी जगन्नाथ दास बाबा जी महाराज का ये भजन कुटीर और ये समाधि स्थल भी है। इसलिए ये जो समाधि भजन कुटीर, आप लोगों का बहुत कुछ श्रवण किया, कभी इनके अंदर में कुछ वैशिष्टता है। बोले क्या वैशिष्टता इनके अंदर में? कभी एक वैशिष्ट है, कुछ बाबा जी लोग कहते श्री चैतन्य महाप्रभु ने कहा हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम, राम राम हरे हरे। महाप्रभु ने कहा, प्रभु बोले कहिलाम यही महामंत्र, यह जप दिया सबे करिया निर्बंध। महाप्रभु ने कहा यह जप, इसलिए कुछ बाबा जी लोग कहते हैं महाप्रभु ने कहा तो जप करने के लिए, महाप्रभु तो कीर्तन की बात बताए नहीं। इसलिए जो महामंत्र ये कीर्तन नहीं, ये तो केवल जपन या मतलब मन मन में करनी चाहिए, जोर से नहीं बोलनी चाहिए, ये कुछ बाबा जीओं का मतवाद है। इसलिए वो लोग माला में बा उच्च संकीर्तन में एक नाम नहीं करते हैं। ये जगन्नाथ दास बाबा जी महाराज ने बोले नहीं, ये जो हरे कृष्ण महामंत्र ये जपनीय भी है और कीर्तनीय भी है, ये स्मरणीय भी है। भले इसका कोई प्रमाण है? कहते प्रमाण है, श्री चैतन्य महाप्रभु का अष्टक श्री रूप गोस्वामी लिखते हैं, कहते हरे कृष्ण इति स्फुरै रसना रसना कृत। और रूप गोस्वामी कहते श्री चैतन्य महाप्रभु ये हरे कृष्ण महामंत्र को उच्च स्वर में माला में जप करते हुए महाप्रभु उच्च स्वर में करते थे। ये रूप गोस्वामी स्वयं इसको बताते हैं। महाप्रभु ने बताए, कहते जो हरे कृष्ण महामंत्र है, ये हरे कृष्ण महामंत्र उनको गुरुजी ने पूछा, कहते कहते निमाई चैतन्य श्री कृष्ण चैतन्य तुम हमने तुम सन्यासी हो, तुम ये क्या कर रहे हो? तुम ये हरे कृष्ण नाम को कीर्तन करते हुए नाच रहे, कीर्तन क्यों कर रहे हो? तब श्री चैतन्य महाप्रभु कहते हैं, गुरु मरे मूर्ख देखी करिल शासन। गुरु जी ने कहा तुम मूर्ख हो, तेरे वेदांत में अधिकार नहीं, इसलिए कृष्ण नाम, ये कृष्ण नाम को कीर्तन करो। महाप्रभु कहते हैं मैंने ये कृष्ण नाम को कीर्तन करते करते हठात मैंने देखा मेरा बुद्धि भ्रमित हो गया और देखा वृंदावन में कदम वृक्षों को नीचे एक श्याम सलोना सा एक बालक को बंसरी बजाते हुए हमने देखा और उसको देख कर गुरु को पकड़ने के लिए मैं दौड़ा। इतने में देखा पता नहीं वो बालक का अंतर ध्यान हो गया और उसमें मैं प्रेम में पागल होकर जब जब मैं हरिनाम कीर्तन करता हूँ तब तब देखता हूँ वृंदावन में साक्षात कृष्ण को मैं दर्शन करता हूँ। ये चैतन्य महाप्रभु स्वयं कह रहे हैं। हरिदास ठाकुर को द्वारा महाप्रभु उनको नामाचार्य उन्होंने उपाधि दिया है और आदर्श रूप में ये हरिदास ये कौन है? कहते ब्रह्मा और प्रह्लाद ये हरिदास रूप में आए। वो 3 लाख हरिनाम करते थे, 1 लाख तो हरिनाम वो उच्च स्वर में हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। किसने पूछा हरिदास तू ये जोर जोर से क्यों हरिनाम करते हो? हमने सुना भजन को मन मन में करनी चाहिए, तू ये जोर जोर से क्यों करते हो? तो उन्होंने कहा देखो आप ही बताओ
कोई व्यक्ति कमा करके खुद खाता है और कोई व्यक्ति कमा करके पूरा परिवार को खिलाता है, बताओ तो वो दोनों में बड़े कौन है? कहते तो सीधी सी बात है, जो सभी को खिलाता है। कहते उसी तरह जो मन मन में हरि नाम करते हैं वो अपना कल्याण सोचते हैं, लेकिन जो उच्च संकीर्तन करते हैं जैसे पशु पक्षी कीट पतंग वो प्रभु का नाम नहीं ले सकते, लेकिन जब हम उच्च स्वर से हरि नाम करें ये सभी को कानों में भगवान का नाम पड़ता है, पढ़ने पर ये सभी का कल्याण होता है। कल देखो मैं स्वयं नहीं बता रहा हूँ, ये पुराना का श्लोक है, तो उन्होंने बताया जप तो हरि नामा निस्थाने सतो गुणाधिक। इसका मतलब है जो मन मन में हरि नाम करते हैं उनको जो फल मिलेगा, जो उच्च स्वर में हरि नाम करते हैं उनको 100 गुण ज्यादा फल मिलेगा। इतने इसलिए श्री चैतन्य महाप्रभु अपना परिकरों को लेकर के मृदंग और मजरा करताल लेकर के उन्होंने गली गलियों में सर्वत्र जाकर के उन्होंने हरि नाम प्रचार किया। अब वो प्रचार बढ़ते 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 अभी संपूर्ण पृथ्वी को संपूर्ण विदेश में जाकर के भी ये हरि नाम संकीर्तन गूंज रहा है। जिस गूंजने पर ये हरि नाम संकीर्तन रूपी मधु में आकृष्ट होकर के आप लोग जैसे भ्रमर लोग आकर के वो मधु रस को पान कर रहे हैं। इसलिए भागवत में बहुत सारे श्लोक है, जैसे वहां पर श्लोक है एतत् निर्विद्यमाना नाम इच्छताम अकुत भयम जोगी नाम निपनिर्नितम हरे नामानुकीर्तनम, वहां पर हरि नाम कीर्तन की बात बता रहे हैं। और जो लास्ट श्लोक भागवत का कहते नाम संकीर्तनम जस्य, भागवत का लास्ट श्लोक है कहते नाम संकीर्तनम जस्य सर्व पाप प्रणाशनम, ये संकीर्तन की बात बता रहे हैं। ये नाम रूपी संकीर्तन करने पर जीव को सारे पाप नष्ट हो जाता है, इसलिए एवं व्रत सप्रिय नाम कृत्वा, यहाँ पर भी नाम कीर्तन की बात बताया। और कलर दोषनि धराजन अस्ति एक महान गुण, परीक्षित महाराज इसलिए कलिजुग को स्थान दिया, देखा कलिजुग में एक विशेष महत्व है। बोले क्या है? बोले यद्यपि कलिजुग में दोष है, वहां पर कलर अस्ति एक महान गुण कीर्तना देव कृष्णस्य, वहां पर भी ये कीर्तन शब्द आया है। इसलिए हमारे हरिदास ठाकुर और जितने सारे गुरु परंपरा सबके सब उच्च स्वर से हरि नाम किया है, इसलिए ये जगन्नाथ दास बाबा जी महाराज उच्च स्वर में हरि नाम कीर्तन करने के लिए उन्होंने बताए। और उनका और एक सिद्धांत है, अभी कुछ कुछ बाबा जी लोग आकर के पता नहीं नए नए नाम कहां प्रकट कर दिया, नित्य गौर राधे श्याम हरे कृष्ण हरे राम, श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद हरे कृष्ण हरे राम श्री राधे गोविंद, पता नहीं ये कहां से प्रकट कर दिया। इसलिए अपना मन मर्जी, ये लोग क्या बोलते हैं, कहते हमारे गुरुदेव को स्वप्न से मिला, अगर सभी गुरुदेव को ऐसे ऐसे स्वप्न में अलग अलग मंत्र मिल जाए पर ये शास्त्र का क्या जरूरत था, शास्त्र में जो बताया इति षोडश का नाम नाम कलि कल्मषनाशनम, ये 16 नाम 32 अक्षर ही कलिजुग का पाप को ये 16 नाम 32 अक्षर नष्ट करता है, ये शास्त्र का फिर क्या जरूरत था। जो भविष्य पुराण में बताया कलिजुग के लिए ये हरे कृष्ण महामंत्र, पर शास्त्र का क्या जरूरत था, पर महाप्रभु ये नाम क्यों करते, पर ये हरिदास ठाकुर को द्वारा क्यों करवाते, रूप गोस्वामी सनातन गोस्वामी क्यों करते, नरोत्तम श्यामानंद श्रीनिवास क्यों करते, ये क्या इनको पास में कोई नया नाम नहीं था, क्या ये कोई नए नाम को स्वप्न देखा नहीं, केवल तुम्हारी गुरु जी को ही नए नाम स्वप्न आ गया। जगन्नाथ दास बाबा जी महाराज कहते हैं कहते गौर जे लवाई नाम सही नाम लो, इसका मतलब है श्री चैतन्य महाप्रभु ने जो नाम लिया है वो नाम को लिया करो, आर जो तो छड़ा नाम दूरे रखे दाओ, और परिवर्तन समय में जितना उल्टा पुल्टा मनमान धन से नाम लिया है एक अनुप का मिसकॉल मारने नेम करेंगे श्री चैतन्य महाप्रभु ने। गौड़ीय मठ में तो कोई गुरु परंपरा है नहीं, पता नहीं इनका तो कोई पता नहीं अपने आप कहां से परंपरा को जोड़ लिया, ये लोग कहते हैं। इसलिए इन्होंने कहा परंपरा दो है, एक शिष्य परंपरा और एक भागवत परंपरा, इसमें फर्क है। शिष्य परंपरा मतलब होता है उसका शिष्य उसका शिष्य उसका शिष्य, जैसे ये पिता है इसका बेटा ये इसका बेटा ये है, इसको कहते हैं जो बेटा का बेटा का बेटा। श्री प्रभुपाद ने देखा ये जो शिष्य परंपरा में बहुत दोष, जैसे किसका पिता डॉक्टर है लेकिन उसका बेटा कोई डॉक्टरी किया नहीं वो मूर्ख है, आप बताओ जितने भी उसका पिता डॉक्टर है क्या उसको पिता बच्चे को डक्टर?
नहीं। उसी तरह देखा शिष्य परंपरा में ये दोष है, कोई एक महापुरुष थे जिसका शिष्य कोई बना, लेकिन गुरु जी का कोई भी आदर्श को भजन को उन्होंने फॉलो ही नहीं कर रहा, संपूर्ण गुरु जी से उल्टा चल रहे, उसको क्या शिष्य बताया जाएगा? नहीं, मंत्र ग्रहण करने पर शिष्य नहीं है, जो उनका आदर्श को शिक्षा ग्रहण करते हैं। इसलिए प्रभुपाद ने देखा इसमें बहुत गलत गड़बड़ी है, लेकिन उन्होंने देखा जो भागवत परंपरा मतलब शिक्षा परंपरा, जो गुरुदेव का आदर्श को जो ग्रहण करते हैं, उनका शिक्षा को जो अपना जीवन में आचरण करते हैं, ये महापुरुष ने कहा ये भागवत परंपरा में शिष्य परंपरा तो है ही है, उसका अंदर में ये शिक्षा परंपरा भी है। जैसे श्री जीव गोस्वामी को पास में नरोत्तम श्यामानंद श्रीनिवास, ये तीनों ने उनको पास में सब कुछ ग्रहण किया, इसलिए और उनको कृपा से ही श्यामानंद प्रभु को राधारानी के चरण के अनुकूल प्राप्त होता है। इसलिए प्रभुपाद ने बहुत श्री जगन्नाथ दास बाबा जी महाराज बहुत कुछ उदाहरण दे करके दिखाया ये शिष्य परंपरा में बहुत गड़बड़ी है। और ये जगन्नाथ दास बाबा जी महाराज अनधिकारी व्यक्ति को उन्होंने ये अष्टकालीय लीला की साधन नहीं, सिद्ध प्रणाली नहीं देते थे। ये सिद्ध प्रणाली कोई साधारण वस्तु नहीं है, अनधिकारी कोई आया गुरुदेव को लड्डू मंजरी कचौड़ी मंजरी और रसगुल्ला मंजरी नाम दे दिया और बोल दिया तेरा ये सेवा ये वस्त्र ये है। ये श्री रूप गोस्वामी ने बताया भजन का उन्होंने क्रम बताया, आदो श्रद्धा तथा साधु संग अथवा भजन क्रिया, ये उन्होंने स्टेज बताया। श्री विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर ये माधुर्य कादंबिनी ग्रंथ को उन्होंने बना करके एक स्टेज का लक्षण बताए। श्री चैतन्य महाप्रभु शिक्षाष्टक में उन्होंने 8 उन्होंने स्टेज बताए। ये जो सिद्ध नाम है ये भावावस्था में ही सदगुरु ऐसे गुरु सिद्ध शिष्य को देते हैं। अनधिकारी अवस्था में अभी प्रभुपाद कहते थे अभी शौच क्रिया भी करना नहीं आता है, पाटी करने के बाद कैसे शौच क्रिया करते हैं उनको भी अभी पता नहीं, कोई श्रद्धा कुछ भी नहीं उनके अंदर में, और पता नहीं क्या क्या मंजरी दे दिया। अनधिकारी ये महापुरुष ये सब शिक्षा नहीं दिया, उन्होंने सतमुच से जीव उसका अधिकार होने पर वो वस्तु को प्राप्त करे ये शिक्षा ये महापुरुष देते थे। लोग बड़े सौभाग्यवान हम यहाँ पर आए ये स्थान को प्रणाम करे, जोग माया जगन्नाथ दास बाबा जी महाराज को प्रणाम करे, ये लोग हम लोगों पर में कृपा करे, इनका बताया हुआ रास्ता में हम जैसे ठीक ठीक से चल सकते हैं। बादशाह दलवत कृपा बहुत लोग संप्रदाय के नाम सुनते ही
Thank you.
लीजिए। English and Hindi? English. Yeah? English. Okay, the third day for the parikrama. So today we are going to our first Samudra Ghar. That Samudra Sen, he has with himself. And then we are going, next we will go to Jayadev Goswami Patwari. Where Jayadev Goswami, he was staying and he composed the highest literature, Vaishnava literature, that is called Geet Govinda. So after Jayadev Goswami Patwari, then we will visit the place of Sarvabhoomi Bhattacharya place, that is called Vidyanagar. After Vidyanagar, then we will turn back to the, our temple, Sri Keshav Ji Gaudiya. Thank you, Maharaj. Thank you.
Yeah.